बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। महकमा मौसमियात ने बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन अलर्ट जारी कर दिया है। नाजरीन, बहुत अरसे बाद महकमा मौसमियात की तरफ से कोई खुशी की खबर मिली है। तफसीलात में जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि ये एक इंसानी पेशगोई है, इसमें तब्दीली और गलती मुमकिन है। सही और मुकम्मल इल्म अल्लाह ताला की ज़ात जानती है। नाजरीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक आज शाम और आज रात के दौरान बालाई और वस्ती और जनूबी इलाकों में मानसून बारिशों की पेशगोई कर दी गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शाम से बालाई वस्ती इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से लेकर 1 सितंबर के दौरान कश्मीर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला और हाफजाबाद, लाहौर, उकाड़ा, फैसलाबाद, सरगोदा, मियांवाली, कोस्तान, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर, मर्दान, चारसद्दा, नौशहरा, चित्राल, पिशावर, कोहाट, वज़ीरिस्तान और दीगर बेशतर इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ आंधियों के साथ बारिश के इम्कानात ज़्यादा हैं। दूसरे इलाके लाहौर, इस्लामाबाद, कसूर में भी मूसलाधार बारिश होने के इम्कानात ज़्यादा हो चुके हैं नाजरीन। और इस सिलसिले के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ हवाओं के बायस बारिश होने के इम्कानात हैं। और पाकिस्तान के दूसरे इलाके दुनियापुर, मुल्तान, बखर, डेरा गाजी खान, लिया, जंग, राजनपुर, बखर, रहीम यार खान और इसके साथ साथ बेशतर ऐसे इलाके भी हैं जहाँ आज शाम को इंशाअल्लाह ताला बारिश की पेशगोई कर दी गई है। नाजरीन, बारिशों के नए सिलसिले के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला सुबह सिंध के अंदर भी आज शाम से मानसून हवाओं के साथ साथ मूसलाधार बारिश होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। और सिंध के बेशतर ऐसे इलाके भी हैं जहाँ पे बारिश के कोई नामो निशान नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला कराची में भी आज शाम मानसून हवाओं के साथ साथ बारिश होने के इम्कानात ज़्यादा हो चुके हैं। नाजरीन, बस दुआ करें कि अल्लाह ताला खैर की बारिश दे। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं किसी अच्छी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन।